हेलो दोस्तों, मैं आपका साथी विवेक सिंह। हमारे यूट्यूब चैनल फार्मेसी कंटेंट में आपका स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कफ मीन्स खांसी में यूज होने वाली मेडिसिन्स यानी दवाओं के बारे में। तो इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि खांसी कितने टाइप की होती है। खांसी दो प्रकार की होती है, एक होती है सूखी खांसी और एक होती है गीली खांसी। गीली खांसी मीन्स जिसमें बलगम निकलता है, स्पटम निकलता है, उसे प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं। और सूखी खांसी जिसमें बलगम नहीं निकलता है मीन्स उसे नॉन प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। जैसा कि कफ यानी खांसी में यूज होने वाली कुछ मेडिसिन्स लिखी हैं वो हम देख लेते हैं। जैसे कि एक्सपेक्टोरेंट है, मिकोलाइटिक्स में ब्रोमहेक्जिन है, एम्ब्रोक्सोल है जो कि ज़्यादा यूज होती हैं। और इधर सिक्रेशन इन्हेंसर है, इसमें पोटेशियम साइट्रेट है, वसाका, टोलू, बाल्सम ये सब हैं। और जैसे कि ब्रोंकियो डायलेटर्स जो कि मतलब ब्रोंकियल को डायलेट करती हैं, सल्ब्यूटामोल है, टर्ब्यूटालिन ज़्यादा यूज होती हैं ये सब दवाएं। और एंटीट्यूसिव है, ये कफ सेंटर सपोस्टेंट होती हैं, जैसे कि अपोइड, नॉन अपोइड्स और एंटीहिस्टामिनिक्स। एंटीहिस्टामिनिक्स है, क्लोरफेनरामाइन है, ये सब ज़्यादा यूज होती हैं। और नॉन अपोइड्स में है नोजेकापिन है, डेस्ट्रोमेथोर्फेन है, और ऑपॉइड्स में कोडीन है। ये सभी दवाएं ज़्यादा यूज होती है। तो ये सब कंबाइंड में आती हैं जो अभी हम आपको दिखाते हैं। जैसा कि हमारे पास कफ यानी खांसी में यूज होने वाली कुछ सिरप हैं वो हम आपको दिखाते हैं। तो ये है एंटीटसिव सिरप यानी जो सूखी खांसी को ठीक करती है, यानी जिसमें बलगम नहीं निकलता है, केवल सूखी खांसी आती है। जैसा कि इसमें लिखा है, ये लिखा है कफ सिरप फॉर ड्राई कफ। ड्राई मीन्स सूखा, यानी सूखी खांसी के लिए ये जो है सिरप है। तो इसमें फार्मूला क्या है, डेस्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड जो है क्लोरफेनरामाइन मैलेट सिरप है। ये साल्ट नेम है और ये जो है इसका ब्रांड नेम है जिडेक्स नाम से आती है। और ये डॉक्टर रेड्डी फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर की गई है। ये डॉक्टर रेड्डी। और ये देखिए, ये 100 ml सिरप है, 100 ml सिरप है फॉर ड्राई कफ। अब इसमें जो कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं हमारे लायक, हम देख लेते हैं क्या लिखा है इसमें। तो देखिए, इसमें लिखा है कि ईच 5 ml कंटेंस डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg। और लिखा है क्लोरफेनरामाइन मैलेट 2 mg। मतलब कि प्रत्येक 5 ml में इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg मिला हुआ है और क्लोरफेनरामाइन मैलेट 2 mg मिला हुआ है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनरामाइन मैलेट। मतलब 5 ml में जो है, जैसे 5 ml में ये दोनों फार्मूला 10 mg और 2 mg इतने इसमें जो है मिक्स मिले हैं। और फिर आगे इसमें हम देख लेते हैं इसका कलर्स जो है इसका ब्रिलियंट ब्लू है। और डोज क्या है इसकी देख लेते हैं। तो डोज एडल्ट्स जो 12 ईयर्स के ऊपर हैं वो बच्चे भी इसमें आ जाते हैं। तो 2 टीस्पून पुल्स मतलब 2 छोटा वाला चम्मच, जिससे यानी कि हम चाय बनाने के लिए चीनी जो है उसमें मापने का इस्तेमाल करते हैं, वो उसको छोटा वाला चम्मच बोलते हैं। 2 चम्मच या फिर 10 ml 3-4 टाइम्स ए डे, मतलब दिन में 3-4 बार अकॉर्डिंग टू कंडीशन, जैसा डॉक्टर ने बताया है 3 या 4 बार जैसी कंडीशन हो हिसाब से। अगर सीवियर कंडीशन है, थोड़ा सा ज़्यादा आपको खांसी आती है तो 4 बार ले सकते हैं। अगर थोड़ा सा नॉर्मल ऐसे है तो 2 बार 3 बार ले सकते हैं, जैसा डॉक्टर बताया हो आपको। लिखा भी है एज डायरेक्टेड बाय डॉक्टर। फिर लिखा है कि कीप आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन, मतलब बच्चों से दूर रखें। कीप कंटेनर टाइटली क्लोज्ड, मतलब कंटेनर यानी शीशी को टाइटली यानी कि सही से उसको जो है क्लोज मीन्स बंद रखें। और अवॉइड क्या है कि अवॉइड एक्सपोजर
टू डायरेक्ट सनलाइट, मतलब कि अवॉइड कर रहे हैं कि सनलाइट यानी सूर्य के प्रकाश में डायरेक्ट ना हो। जैसे कि हमारे यहाँ गांव में रूरल एरियाओं में जो है बाहर बरामदों में ऐसे या खिड़की के पास में हम रख देते हैं दवा, और सूर्य का सीधा प्रकाश, सीधी रोशनी उस पर पड़ती है। तो फिर ऐसी जगह ना रखें कि सीधा सूर्य का प्रकाश पड़े। आप उसको जो है कूल प्लेस में रखें, ठंडे प्लेस में रखें, ठंडे प्लेस में रखें। यानी यहाँ नीचे लिखा है कि स्टोर एट ए टेम्परेचर नॉट एक्सीडिंग 30 सेंसियल डिग्री, 30 अंश सेल्सियस, मतलब कि 30 अंश सेल्सियस से तापमान कम हो वहाँ पे रखें, कूल प्लेस में रखें, डायरेक्ट प्रकाश में ना रखें। और हम देख लेते हैं इसमें क्या हमारे लायक चीज़ जो लिखा है। और कोई भी शीशी ले तो उसमें देख ले एक्सपायरी डेट क्या है उसकी। ऐसा ना हो कि जो हम यूज कर रहे हैं वो एक्सपायर हो चुकी हो। मान लीजिए मेडिकल वाला या डॉक्टर से गलती हो सकती है, वो ना ध्यान दें, तो आपको ज़रूर देखना चाहिए। उसके बाद ये तो यहाँ पे मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया बाय डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज लिमिटेड, ये इसका एड्रेस लिखा है, कहाँ पे इसकी फार्मास्यूटिकल कंपनी है डॉक्टर रेड्डी की, कहाँ बनाई जाती है, और हमारे लायक क्या चीज़ें हैं वो हम देख लेते हैं ज़रूरी जो है। तो इन चीज़ों का ध्यान रहे। और ये वैसे हम बता दें आपको, ये सबसे अच्छी दवा है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन एंड हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनरामाइन मैलेट की। ये अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो सबसे अच्छी दवा है। और जैसा कि हमारे पास एक और सिरप है एंटीटसिव यानी सूखी खांसी के लिए, तो हर सिरप में ये नहीं लिखा होता है कि ड्राई फॉर कफ, मतलब सूखी खांसी के लिए सिरप है। तो हमें पहचानना कैसे है, तो हमें नाम देख लेना है कि इसका फार्मूला क्या है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनरामाइन मैलेट सिरप, कफ सिरप लिखा है। और ये तो साल्ट नेम है इसका फार्मूला, और ये ब्रांड नेम है इसका फेंसिडिल DX। जहाँ पे आप D या DX लिखा देखें उसके ब्रांड नेम के आगे, तो समझ लें कि ये डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन है, मतलब कि सूखी खांसी के लिए है। और देखिए इसमें 100 ml क्वांटिटी है इसकी, 100 ml की है ये सिरप। और इसके एबोट जो है फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, बनाती है। और इसमें भी देखिए वही सेम चीज़ें लगभग लिखी हैं कि ईच 5 ml कंटेंस में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड जो है 10 mg, और ये लिखा है क्लोरफेनरामाइन मैलेट 2 mg है। और वही सब लिखा है इसमें, डोज एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन, यानी फिजिशियन जो है बताएगा डोज कितनी लेनी है। और इसको कंटेनर को सही से बंद करना है ताकि जो है दवा इधर उधर कहीं गिरे ना। और इसको प्रोटेक्ट फ्रॉम जो है स्टोर इन टेम्परेचर नॉट एक्सीडिंग 30 अंश, यानी 30 डिग्री यानी कूल प्लेस पे रखना है। वही कि सन सीधा सूर्य का प्रकाश ना पड़े, या कहीं ऐसे धूप में ना रखें, इसको कमरे में रखें जिसका तापमान 30 डिग्री हो। और ये देखिए शेड्यूल जी प्रिस्क्रिप्शन ड्रग, ये शेड्यूल जी की ड्रग है। सूखी खांसी के लिए एक और सिरप है जो हम दिखाते हैं, इसमें फार्मूला थोड़ा सा दूसरा है। तो इसमें फार्मूला है क्लोरफेनरामाइन मैलेट एंड अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट एक्सपेक्टोरेंट है ये। और इसका ब्रांड नेम है पिरिटोन एक्सपेक्टोरेंट, 100 ml की ये भी है। और देखिए इसमें लिखा है डोज एडल्ट्स एंड चिल्ड्रंस ओवर 12 ईयर्स। इसका मतलब यह है कि जो 12 ईयर्स के ऊपर आते हैं बच्चे वो भी, और एडल्ट्स की डोज जो सेम होती है 8 ml एवरी 6 आवर, मतलब कि 6 घंटे पे आपको 8 ml लेनी है। जो 12 साल के ऊपर बच्चे हैं या जो एडल्ट हैं, 12 साल के ऊपर सभी लोग, तो इसमें 8 ml एवरी 6 आवर का मतलब जैसे कि दिन में 3 घंटे, अगर आप 8 बजे ले रहे हैं दवा तो 8 बजे यानी इसमें 6 घंटे जोड़कर 2 बजे आप ले सकते हैं 8 ml, और उसके बाद में फिर शाम को 8 बजे, या फिर आप
अगर 9 बजे लेते हैं या 7 बजे लेते हैं तो उस हिसाब से 1 घंटे आप प्लस माइनस करके जोड़ सकते हैं, उस हिसाब से आप लेंगे 6 घंटे पे। और अगर चिल्ड्रन डोज हम देख लेते हैं 6 से 12 ईयर्स आप है, जो 6 से 12 साल के बीच में बच्चे हैं, यहाँ पे लिखा है 4 ml एवरी 6 आवर, मतलब 4 ml लेना है प्रति 6 घंटे के बाद। यानी अगर आप 8 बजे लेते हैं तो दूसरी डोज 2 बजे, तीसरी डोज फिर शाम को सोने से पहले 8 बजे खाना खाने के बाद ले लेना है। उसके बाद में चिल्ड्रन बिलो 6 ईयर ऑफ एज नॉट रिकमेंडेड, मतलब जो 6 साल के नीचे बच्चे हैं उनको ये दवा नहीं देनी है। ईच 5 ml, फिर नीचे लिखा ईच 5 ml 1 टी स्पून फुल, मतलब कि 5 ml या फिर 1 चम्मच कंटेंट्स लेना है। और उसके बाद में फिर वही सब लिखा है कि इसका जो है कलर है सनसेट येलो, इसका कलर सनसेट येलो है। स्टोर इन वेल क्लोज कंटेनर एट टेम्परेचर नॉट एक्सीडिंग 30 डिग्री, प्रोटेक्ट फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट, मतलब कि सीधे सूर्य के प्रकाश से बचाना है। कूल प्लेस पे रखें जहाँ 30 डिग्री अनसेल्सियस तापमान हो या उससे थोड़ा सा कम हो। और एक्सपायरी डेट तो आपको देख रहे हैं, बिना एक्सपायरी डेट देखे दवा नहीं लेना है, एक्सपायरी डेट देख लें ताकि दवा एक्सपायर हो तो उसको ना लें। हमारे पास एक सिरप है जो कि ये गीली खांसी में यूज होती है। गीली खांसी में जिसमें बलगम स्पटम निकलता है, जिसको प्रोडक्टिव कफ कहते हैं, तो उसमें यूज होने वाली जो सिरप है देखिए 100 ml की है। फार्मूला है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड सल्ब्यूटामोल सिरप, यानी कि एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड है और सल्ब्यूटामोल है। सल्ब्यूटामोल मतलब जो कि ब्रोंकियोल को डायलेट करती है, यानी कि जब हमें खांसी आती है तो जो हमारी ब्रोंकियोल है जब उसमें सिकुड़न हो जाती है तो उसको मतलब फैलाने के लिए उसको थोड़ा सा चौड़ा करती हैं ताकि बलगम सही से निकले और जो है सांस लेने में हमें थोड़ा सा आसानी हो और खांसी उससे जो है कम हो जाएगी, कम होती है। ब्रांड नेम है इसका एम्ब्रोडिल एस सिरप है, एम्ब्रोडिल एस सिरप है। और ये जो है एरिस्टो एक फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, एरिस्टो नाम से, वो इसको मैन्युफैक्चर करती है, बनाती है। कंपोजिशन क्या दे रहे थे, ईच 5 ml कंटेंस एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, 15 mg है प्रति 5 ml में। और सल्ब्यूटामोल सल्फेट, ये सल्ब्यूटामोल इसमें 1 mg है। कलर से इसका है ब्रिलियंट ब्लू इसका कलर है। और जो है ये डोज एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन, डोज इसके जो है फिजिशियन तय करेगा इसकी कितनी डोज देना है अकॉर्डिंग टू कंडीशन। स्टोर इन ए कूल डार्क प्लेस, यानी ठंडे स्थानों पे रखें। कीप आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों से दूर रखें। शेक वेल बिफोर यूज, मतलब इसको यूज करने के पहले यानी बराबर से उसको मिक्स कर लें ताकि ऐसा ना हो कि जो हमारा इंग्रेडिएंट है वो नीचे हो और जो डिजिटल वाटर जो इसमें मिला है पानी वो ऊपर ऊपर ही रह गया हो। तो पूरा सही से घोल के मिक्स करके तभी यूज करें। और ये शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, ये शेड्यूल एच के अंतर्गत आती है, जो कि लॉ एंड एथिक्स में शेड्यूल के बारे में बताया गया है कि कौन सा शेड्यूल के अंदर कौन सी ड्रग आती हैं। और हमें एक बात का और ध्यान देना है कि आप अपने हिसाब से, जैसे जो एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड या जिसमें सल्ब्यूटामोल मिला रहता है या और जितनी भी मतलब जो है दवाएं हैं कफ के लिए, खांसी के लिए, तो हमें डॉक्टर ने जितना बताया है उतना ही ml लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, क्योंकि सल्ब्यूटामोल जो है ये ब्रोंकियल को डायलेट करती हैं। अगर मान लीजिए आप इसका ज़्यादा यूज कर लिए तो सीधा हार्ट रेट बढ़ा देती है, हार्ट पे इफेक्ट करती हैं, तो आपको उससे और प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए अकॉर्डिंग टू कंडीशन एंड अकॉर्डिंग टू डॉक्टर के हिसाब से जितना बताया है डॉक्टर ने उतनी ही डोज लें। ऐसा नहीं कि आपको खांसी ज़्यादा आने लगी तो आप ज़्यादा जो है ज़्यादा, अगर 5 ml बताया तो आप 10 लेने लगे, या 10 बताए हैं डॉक्टर ने तो आपने 15, ऐसा ना करें। आप एक बार डॉक्टर से आप मिल लें, उनसे कंसल्ट कर लें, उनसे सलाह कर लें, तो उस हिसाब से आप दवा लें। और एक बात, आपको जब भी खांसी की प्रॉब्लम हो, मीन्स खांसी आ रही हो,
तो आप जब भी किसी मेडिकल या डॉक्टर के पास दवा लेने जाएं तो उसे स्पष्ट बताएं कि आपको किस टाइप की खांसी है, सूखी है या गीली खांसी आपको आ रही है, यानी कि बलगम निकल रहा है या बलगम नहीं आ रहा है। तो मेडिकल या डॉक्टर को समझने में आसानी होगी और वो आपको अगर सूखी खांसी है तो सूखी खांसी वाला सिरप देंगे, या अगर आपको बलगम आ रहा है, गीली खांसी है तो गीली खांसी वाला सिरप देंगे ताकि आपको जल्द से रिलीफ मिले। कभी कभी ऐसा होता है कि हमें सूखी खांसी आ रही है और हम जाके सही से स्पष्ट नहीं बताते हैं और वो गीली खांसी का दे दिए, या गीली खांसी आ रही है तो सूखी खांसी का दे दिए, तो सही से आराम नहीं होता। तो हम लोग कहते हैं कि वो दवा अच्छी नहीं करते, उससे आराम नहीं होता है। तो आप इसका विशेष ध्यान दें, आपको जो प्रॉब्लम है वही बताएं ताकि आपको वही दवा मिले और सही से जल्दी से आराम हो। वीडियो में अगर कहीं कुछ गलती हुई हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करना ना भूलें, और ऐसे ही शरीर से जुड़ी रोचक और दवाओं के बारे में जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल फार्मेसी कंटेंट को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें।